हेलो गाइस, अभी इधर कुछ बोल रहा था। वो बकरी फंस गई। ओ देखिए ये क्या आवाज आई, वो देखो बकरी फंस गई। वो तो निकल जाएगी, निकल जाए। ओ देख गाइस, इधर से क्या आवाज आई, अभी देखना थोड़ी देर बाद। ओ वाह, बकरी फंस गई। ओ बाबा, निकल जाए रे, हाँ निकाल दे। न मरा ईशानिया। महारी गाने आवे। इधर से कुछ आवाज आ रही थी गाइस, अभी सचमुच में कुछ आवाज आ रही थी। झाड़ पे यार बैठ जा, मीना उठा अरे हेरी हेरी ने किस तरह नहीं हटी, ये बाढ़ उठी ना जाए बदेड़ी बुढ़िया। आवाज़ आना बंद हो गई गाइस, सॉरी। एक आवाज़ ज़रूर आई, एक होगी, आपको देख लेना वीडियो।